online school use fit. As well as exclusive because Immerse is going online for the very first time due to COVID-19 pandemic. The Vishisht School of Management always try to increase participation and partnership with the young people so that we can serve them better. A program like Immerse will definitely go a long way in ensuring the holistic development of individuals. Immerse is all about emerging out from a small cocoon to a more real, more practical world, into a joyous state of mind, into blend of art, music, drama, into intermixing of ideas, connection with people, flow of emotions. It offers a lot. We will carry on with the rich and happy spirit of Immerse and try to make this online version of Immerse equally amazing and fun-filled. Today, seeing all the young and energetic faces around me reminds me of a very famous quote by Dr. APJ Abdul Kalam, which goes like this: "You cannot change your future, but yes, you can change your habits, and changing your habits will definitely change your future." With this wonderful line of Dr. Kalam, I want you all to be filled with all the positivity and enjoy the program to your fullest. It gives me immense pleasure and pride to welcome our Chief Guest, Mr. VP Shrimali, Assistant Director, Backward Classes and Minority Welfare Department, Indore. I would also like to welcome our Guest of Honor, Dr. Naveen Naran, Managing Director, Vishisht School of Management, and just special guest who will be joining soon, Mr. Ravi Khokar. He's a famous singer and a social worker, Dr. S.M. Anas Iqbal, Director, Vishisht School of Management. We are truly delighted to have you all with us. Your presence will surely inspire all our young and enthusiastic audience and make this moment a memorable one. Following the tradition of Atithi Devo Bhava, I request Professor Umesh Upadhyay to welcome our guests. Thank you, Yashri ma'am. A very pleasant morning to one and all present here. Just before we get started, I'm Professor Umesh Upadhyay. I would like to extend a cheerful welcome to our chief guest, Mr. VP Shrimali, Assistant Director, Backward Classes and Minority Welfare Department of Indore. Our Director, Dr. S.M. Anas Iqbal, sir. Managing Director, our Dr. Naveen Naran. Sir, we couldn't have done it without your guidance and support. And I welcome to all participants, faculty members, and our technical team in eEmerge under the umbrella of Vishisht School of Management. Thank you very much. Over to you. Thank you so much, sir. I request Dr. S.M. Anas Iqbal, Director of Vishisht School of Management, to please present welcome address. Okay. Thank you, Ashri. Very good afternoon, everyone. All the participants and chief guest of this. Sir, chief guest of this event, Mr. Ved Prakash Shrimali ji, Assistant Director, Backward Classes and Minority Welfare, Indore. Our Honorable Managing Director, Dr. Naveen Naran, and my colleagues. It is a matter of great honor to welcome all at this Immerse 2020. Just because of this pandemic situation and this lockdown, even now we are in the face of unlock one. Most of the event is taking place on the virtual basis, that is online platform. So this is our efforts to make and success on the online platform of this school level youth fest. It's our regular practice of every year. Hello. We host this kind of program, but unfortunately, we could not do on a physical form, but we are available on the virtual. Main tamam students se yahi kehna chahunga jo aap log bahut sare jo 11th class ke hain, 12th class ke, especially jo 12th class ke student hain, क्योंकि अभी बहुत सारे जो एमपी बोर्ड से बिलोंग करते हैं उनके कुछ एग्जाम बचे हुए हैं, आप लोग बिल्कुल स्ट्रेस में मत आइए, खुश खुश होकर के
और आपको बहुत अच्छा टाइम मिला है घर पर तैयारी करने का, जो आपके रिमेनिंग दो पेपर बचे हुए हैं आप उसमें अच्छे से अपडेट रहिए, और मैं भगवान से यही कामना करता हूँ कि आपको अच्छे मार्क्स से आप ये एग्जाम पास की। और भी तमाम जो स्टूडेंट हैं उनको भी बहुत ज्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सारे लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं कि स्कूल कब खुलेगा, क्लासेस कैसे स्टार्ट होंगी, इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चन दिमाग में चल रहे हैं बार बार। तो बस लॉकडाउन से निकल करके हम इंदौर में खासकर देख रहे हैं कि एक अनलॉकिंग का फेस फर्स्ट शुरू हुआ है, लेकिन ये फेस भी खुला जरूर है, मैं इस चीज़ को जरूर कहूँगा, लेकिन ये समय अपने है कि हम अपने आप को स्वच्छ रखें, सुरक्षित रखें और स्वस्थ रखें। यहाँ पर स्वच्छ से मेरा मतलब ये है कि अपने आप को हाइजीन रखें, सैनिटाइज करते रहें, जहाँ भी जाएं कुछ ऐसी चीज़ें ना छुएं जिससे कि कोरोना फैलने के बहुत सारे खतरे हैं। सुरक्षित रहने के हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो का रूल्स फॉलो करते रहें, जो गवर्नमेंट के नॉर्म्स हैं, गाइडलाइंस हैं, उनको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करते रहें, स्वस्थ रहें, अच्छे खाएं पिएं और अपनी इम्यूनिटी बूस्टअप करें ताकि हम उससे बहुत अच्छे से लड़ सकें इस महामारी से। तो मेरी कोशिश, इस कॉलेज की कोशिश यही रहेगी कि आपको आने वाले समय में भी आपको किसी भी प्रकार की मदद की जरूरत हो हम हमेशा तैयार हैं। और हमारी एक बहुत अच्छी बात है कि शुरुआत ये है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू हमने एक नए टेक्नोलॉजी को बहुत टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट को बहुत अच्छे तरीके से एक्सेप्ट किया है, और उसी का नतीजा है कि आज इतने सारे स्टूडेंट इस यूथ फेस्ट में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर कनेक्ट हुए हैं। विश यू ऑल द बेस्ट ऑल द पार्टिसिपेंट। वंस अगेन आई वेलकम मिस्टर वेद प्रकाश श्रीमाली सर एज अ चीफ गेस्ट ऑफ दिस इवेंट। थैंक यू सो मच। Thank you so much, Philip, for your valuable words and guiding our audience. Now I request our chief guest, Mr. VP Shrimali, to share his experience and thoughts with us. So please. मैं जैसा आपने मुझे बताया कि इसमें लैंड वेल के स्टूडेंट अभी हमारी बातें सुन रहे हैं और हमारे साथ पार्टिसिपेट हैं। विशेष बात एक ही है अभी कि जो 12th स्टूडेंट्स हैं और जिनकी एग्जाम बाकी हैं, मैं उन्हें ये बताना चाहूंगा कि आपका फोकस सिर्फ अभी आपके जो बचे हुए पेपर्स हैं उसकी एग्जाम्स के लिए ही आप प्रिपेयर रहें, उसके अलावा आगे की चीजों को वर्तमान में अभी ना सोचें। क्योंकि यदि आप ऐसा सोचेंगे कि मैं 12th का रिजल्ट मेरा लेट आएगा और मुझे कहीं आगे की एग्जाम में या किसी कोर्स में पार्टिसिपेट करना है तो मुझे मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो मैं आपको गवर्नमेंट की तरफ से बिहाफ ये बताना चाहूंगा कि आपकी एग्जाम जो 12th के बचे हुए पेपर्स हैं वो होंगे, उसके बाद आपका रिजल्ट होगा, और इंश्योर करता हूं मैं आपको कि आप जो कोर्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उसमें आपको पार्टिसिपेशन का पूरा समय दिया जाएगा। आपका फोकस यदि अभी 12th की एग्जाम्स पे होगा तो ऑब्वियसली बात है कि आप उसमें बहुत अच्छे नंबर्स मार्क्स को क्रिएट कर पाएंगे रिजल्ट के रूप में, और आप जो चाह रहे हैं कि किसी आप में आप बीएससी करना चाहते हैं, बीकॉम करना चाहते हैं, या इंजीनियरिंग की डिग्री करना चाहते हैं, या टेक्निकल डिप्लोमा करना चाहते हैं, या और कोई भी पार्टिसिपेट्स करना चाहते हैं किसी एग्जाम्स कॉलेज के पार्टिसिपेट्स में, तो वो आप कर पाएंगे। लेकिन आपको सबसे पहले फोकस यही करना है कि आप अभी जो होने वाली एग्जाम्स हैं उसमें बहुत अच्छे मार्क्स ला सकें। विशेष रूप से जो अभी प्रिंसिपल साहब ने कहा कि आपको अभी अपने आप को स्वस्थ रखना है, स्वस्थ की परिभाषा है कि आपको अपने आप को स्वस्थ इस तरह से रख पाए कि आप अपने आप को सैनिटाइज करते रहें, आप अपने से डिस्टेंस मेंटेन करते रहें, हर किसी के पास ना जाएं, अपनी आवश्यकता के अनुसार ही लोगों से मिले, अनावश्यक लोगों से ना मिले, जिससे कि आपका स्वस्थ रहना आवश्यक है क्योंकि आपकी एग्जाम्स हैं और हम भी चाहेंगे कि आप स्वस्थ रहें और बहुत अच्छे से अपनी एग्जाम्स में प्रिपेयर हो सकें, और हम सभी चाहेंगे कि आप सभी अपनी एग्जाम में प्रिपेयर होके बहुत अच्छे नंबर्स और अपने परसेंटेज ला सकें, और आप अपना जो अचीवमेंट चाहते हैं जिस कोर्स में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं आगे भविष्य में उस कोर्स में आप पार्टिसिपेट हो सकें। यही मैं आप सबके लिए ऊपर वाले से और अपनी तरफ से कोशिश करता हूं कि आपकी मनोकामनाएं पूर्ण हों। यदि कोई स्टूडेंट कुछ जानना चाहे या कुछ पूछना चाहे तो जरूर मुझसे कुछ पूछ सकता है। थैंक यू।
Thank you so much, sir. The information that you shared is actually very useful, and the way you address the students is amazing. Thank you so much, sir. Now, moving ahead with our program, I request our guest of honor, Dr. Naveen Narang, Managing Director of Vishisht School of Management, to please share his words with us. Am I audible? Yes, sir. थैंक यू सो मच श्रीमाली सर, आपने जो स्टूडेंट्स को बताया आई गेस वो उनके लिए काफी मोटिवेटिंग होगा। आपने और इकबाल सर ने मोस्टली सारी चीजें कवर कर दी है, बस मैं एक पॉइंट और ऐड करूंगा स्टूडेंट्स के लिए स्ट्रेस से रिलेटेड कि प्लीज अभी स्ट्रेस्ड आउट मत होइए, बिकॉज स्ट्रेस इज डायरेक्टली रिलेटेड टू योर इम्यून सिस्टम। तो अपना इम्यून सिस्टम मजबूत रखें, और ये भी मत सोचिए कि मैं एग्जाम देने जाऊंगा तो वहाँ क्या होगा। बस आप अपना एहतियात रखिए, have a good head over your body, और अपने आसपास के environment से कभी भी अनभिज्ञ न रहे। आपने कुछ छुआ है फटाफट हाथ सैनिटाइज करें, क्योंकि देखिए आपकी लाइफ आपके लिए, आपके पेरेंट्स के लिए और इस देश के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो आप अपने एनवायरमेंट से कभी भी अनभिज्ञ न रहें, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखें, अननेसेसरी घर से बाहर ना निकले। आपको एग्जाम देने घर से बाहर जाना है, सैनिटाइजर अपनी एक छोटी सी बॉटल कैरी करके जाइए, कुछ भी चीज वहां आप हाथ लगाते हैं सैनिटाइज करिए, अपने टेबल चेयर पे बैठने से पहले उन चीजों को सैनिटाइज करिए। बाकी बस अपना माइंड टेंशन फ्री रखिए, आपको इनफ टाइम मिल चुका है अपने आप को प्रिपेयर करने के लिए, एंड आई गेस आप सब अच्छे नंबरों से एक्सेल हो, बस ऐसी मेरी भी ऊपर वाले से कामना है। और स्पेशल थैंक्स टू श्रीमाली सर, आप एक शॉर्ट नोटिस पे आपने सर ज्वाइन किया, एंड बाकी सभी के लिए स्टे होम स्टे सेफ, एंड दिस प्लेटफॉर्म दिस ई इमर्ज जो हमने स्टार्ट किया है होपफुली ये सक्सेसफुल हो और आप लोगों के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म बने अपनी कला को दिखाने के लिए। थैंक यू सो मच, ओवर टू यू। Thank you, sir. Moving ahead, I request Ms. Divya Mashina to present vote of thanks. अरे नेटवर्क में आ जाओ यार। इमर्ज नेटवर्क में आ। सर मुझे परमिट हो तो मैं लॉग आउट कर सकता हूं? बिल्कुल बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद, वी आर सो मच थैंकफुल टू यू सर। थैंक यू टू ऑल, थैंक यू। ओके थैंक यू। हेलो,
Yes, I'm audible to all. Yes. Thank you, Ishi ma'am. Now I would like to call our first participant, batch number 2, Aditya Shiva, to present their poetry from RRB MB Gujarati High Secondary Boys School. Aditya Shiva. आदित्य आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए. आदित्य शिवा ओके. लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट पार्टिसिपेंट, बैच नंबर 16, अंजलि प्यासे फ्रॉम चैतन्य हाई सेकेंडरी स्कूल टू परफॉर्म देयर सिंगिंग. अंजलि. हेलो. यस अंजलि, गो अहेड बेटा. क्या भी स्टार्ट कर सकते हो? क्या बोलना है सर? क्या आपने सिंगिंग में पार्ट लिया है ना? हाँ, तो गाना फिर गाइए ना, कोई दिक्कत नहीं. थोड़ी देर बाद कॉल उठ पे चलेगा. ठीक है बेटा, फिर आखिरी में बेटा फिर आखिरी में टर्न दे पाएंगे. हाँ ठीक है. ठीक, कौन से बोल रहे हैं? बैच नंबर 18, अर्चना कोठी फ्रॉम चैतन्य कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल. अर्चना, कौन से एक बार नाम फिर से रिपीट करें? अर्चना कोठी, चैतन्य कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल. अभी मॉर्निंग चल रही है. अर्चना, बेटा आप प्लीज अपने आप को अनम्यूट करके परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हैं. अर्चना, मैं रिक्वेस्ट करूँ ये रेडमी वाले जो जो भी पर्टिकुलर पार्टिसिपेंट है, प्लीज आप अपने आप को अनम्यूट रखें. आप बार बार दूसरों को फिर डिस्टर्ब कर रहे हैं. फ्रॉम करेलिया समाज पब्लिक स्कूल. भूमिका वैद्य. यस भूमिका, आप अनम्यूट करके अपना परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हैं बेटा. गुड आफ्टरनून सर. गुड आफ्टरनून बेटा. स्टार्ट करो. हाँ बेटा करो स्टार्ट. जन्नत का हर लम्हा दीदार किया था, गोद में उठाकर जमाने प्यार किया था. सब कह रहे थे आज माँ का दिन है. वो कौन सा दिन है? जो माँ के बिन है. संकट छा गया था बंटवारे के किस्से में, जब माँ ने पूछा है मैं हूँ किसके हिस्से में. घर की इस बार मुकाम तलाशी लूंगा, पता नहीं. गम छुपा कर हमारे माँ बाप कह रहे थे एक अच्छी हर किसी के पास नहीं होती, लेकिन एक औलाद हर किसी माँ के पास नहीं होती. जब कागज पर लिखा मैंने माँ का नाम, कलम भी अदब से बोल उठी. हो गए चारों धाम. माँ से छोटा कोई शब्द ना होता, बताओ उससे बड़ा कोई भी नहीं. मंजिल दूर है, सफर बहुत है. छोटी सी जिंदगी फिक्र बहुत है. मार डालती है ये दुनिया कब की हमें, लेकिन माँ की दुआ में असर बहुत है. माँ को देखो मुस्करा लिया करो, क्या पता किस्मत में हज लिखा हो ना हो. मरने के लिए तो बहुत रास्ते, मगर जन्म लेने के लिए कल माँ का रास्ता है. माँ के लिए क्या लिखूँ मैं, माँ ने तो खुद मुझे लिखा है.
माँ ने मुझे खुद लिखा है दवा का असर ना करे तो माँ नजर उतारती है माँ माँ है जना दो कहा हार मानती है माँ मांग पर जहाँ पूरी हर मन्नत होती है माँ माँ के पैरों में ही तो जन्नत होती है। पूछा है कोई ने जब जब मुझसे कि दुनिया में मोहब्बत बची कहाँ है मुस्कुरा देता हूँ और याद आ जाती है माँ मेरी माँ मेरी जन्नत है माँ आखिरी माँ मा, आखिर माँ होती है। थैंक यू सर। वेरी नाइस बेटा। कुणाल सर स्टार्ट करो योर माइक्रोफोन होस्ट कौन है वो नहीं क्या आईडी मेरा होस्ट है ना उसने अभी कुछ पल तो ठहर जाना या फिर लौट के आना यूं कहती नहीं अलविदा रह जाओ इधर आओ ना तुम्हें ढूंढे मेरी आंखें तुम्हें खोजे मेरी बाहें जिया जाए कैसे एक पल में तोड़ दे झूठा नहीं तो मुझको पता है बस थोड़ा रूठा सा है तू रूठे मैं मनाऊं पर तुम बिन कहाँ जाऊं तुम बिन जिया जाए कैसे कैसे जिया जाए तुम बिन हाँ तुम बिन जिया जाए कैसे कैसे जिया जाए तुम बिन। That's also very nice beta. Wow. Yes, good performance. Modern side was really amazing, right? Right. Yes. बिफोर मूविंग फॉरवर्ड मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहूंगा सभी पार्टिसिपेंट्स को प्लीज जब तक आपको नहीं बोला जा रहा है म्यूट अनम्यूट होने के लिए प्लीज कोई भी अपने आप को अनम्यूट ना करे। आई रिपीट वंस अगेन जब तक आपको होस्ट के द्वारा आपका नाम कॉल नहीं होता है आपको अपने आप को अनम्यूट नहीं करना है। लास्ट और फाइनल वार्निंग में दे रहा हूँ जो भी बच्चा अगर अपने आप अनम्यूट करेगा अपने आप को उसे मीटिंग से बाहर निकाल दिया जाएगा और एक बार अगर कोई बाहर होता है तो वो वापस रिजॉइन नहीं कर पाएगा। प्लीज टेक केयर ऑफ दिस। आपके साथ वाले परफॉर्म कर रहे हैं आप उनके परफॉर्मेंस में डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं इसीलिए आपको बार बार बोला जा रहा है। दिस इज द लास्ट एंड फाइनल वार्निंग टू एवरी वन ऑफ यू जब तक आपको होस्ट नहीं बोलता है आपको अपने आप को अनम्यूट नहीं करना है। कुणाल सर ओवर टू यू। यस थैंक यू सर। नेक्स्ट परफॉर्मर इज बैच नंबर 35 हर्ष वैद्य फ्रॉम पिंक फ्लावर हाई सेकेंडरी स्कूल। हर्ष यस सर बेटा आवाज आ रही है। यस सर ठीक बेटा अपना वीडियो ऑन कर लो बेटा। गुड आफ्टरनून सर बेटा अपना वीडियो ऑन कर लो। यस सर
बेटा आपने अपना मोबाइल नीचे टेबल पे लगा रखा है क्या? यस सर। बेटा हाथ में पकड़ के कर लो, क्योंकि उससे क्या होता है आपके टेबल से आपकी आवाज नीचे इको होती है। कर लो बेटा, स्टार्ट कर लो अपना परफॉर्मेंस। यस। माँ तो जन्नत का फूल है, माँ तो जन्नत का फूल है, प्यार करना उसका उसूल है, प्यार करना उसका उसूल है। माँ तो जन्नत का फूल है, दुनिया की मोहब्बत फिजूल है, दुनिया की मोहब्बत फिजूल है, माँ की हर दुआ कबूल है, माँ तो जन्नत का फूल है। ए इंसान माँ तो नाराज करना तेरी भूल है, ए इंसान माँ को नाराज करना तेरी भूल है, माँ तो जन्नत का फूल है, माँ के कदमों की मिट्टी जन्नत की धूल है, माँ की कदमों की मिट्टी जन्नत की धूल है, माँ तो तेरा माँ तो जन्नत का फूल है, माँ तो जन्नत का फूल है। Very nice language. Thank you, sir. Kunal sir? Yes. Kunal sir, Deepak Sharma is available with us. Okay. Deepak Sharma? Sharma? Yes. Batch number 27, Deepak Sharma for NM Memorial High Secondary School. Yes, good morning, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, beta. Deepak, ek minute. Haan, Deepak. Go ahead, beta. अरे अल्फा बीटा गामा थीटा, तेरे भाई ने सबको पीटा है भगा भगा के, आपके लिए आए स्पेशली कर्मा और रफ्तार, ये गाना उनके लिए जो मेरे साथ स्कूल में थे और उनके लिए जो अब भी स्कूल में। भाई जब तक स्कूल में हो ना मजे ले लो, और जब मैं स्कूल में था ना, जब मैं स्कूल में था मिलता चार का समोसा था, साथ की थी पेप्सी 10 का मिला मसाला डोसा था, हर महीने आखिरी शनि को मिलते 10 रुपए और उसमें मैंने यारों को जो भी मिला परोसा था, मैं खुले दिल का तब भी था, मैं खुले दिल का अब भी हूँ, जो दूसरी में साथ थे मैं अब भी उनका जग भी, जिगरी जिगरी खब्बी हूँ अब भी हूँ मैं, शेर दिल माइक पे हूँ बुल सियारा वैसे रब शेर गुल, फालतू के ज्ञान तू न फालतू बयान तू, पेपरों में नीचे वाले गान नीचे वाले ज्ञान तू, पीछे वाले पेपरों में चीट वाली उंगली गुट्टी, बच्चों के लिए है रैप मेरा मुगली गुट्टी, बल्ला लेके भग लिया कौन साला बल्ला लेके भग लिया, मैं वही हूँ पीछे वाली सीट वाला, पेपरों में चीट वाला खोटा सिका ढीट साला, वही हूँ पेपरों में चीट वाला मत्ता मेरा हिट साला, हिट डाला वही हूँ पेपरों में चीट वाला खोटा सिका ढीट वाला। Nice performance, Deepak. Yes. Moving ahead. Batch number 39, Jatin Sharma from St. Joseph Senior Secondary School. Jatin Sharma? Yes, sir. Yes, please. So should I start, sir? Yes, Jatin. Yes, please. So this song is from Kashmir Ki Kali movie. It's a very old movie. Deewana Hua Badal. ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल सावन की घटा छाई, ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई, दीवाना हुआ बादल ऐसी तो मेरी तकदीर न थी, तुम सा जो कोई महबूब मिले, दिल आज खुशी से पागल है, दिल आज खुशी से पागल है, ए जाने वफा महबूब मिले, ए जाने वफा तुम खूब मिले, दिल क्यों ना बने पागल, क्या तुमने अदा पाई, ये देख के दिल झूमा
ली प्यार ने अंगड़ाई दीवाना हुआ बादल सावन की घटा छाई ये देख के दिल झूमा ली प्यार ने अंगड़ाई दीवाना हुआ बादल थैंक यू सर वेरी सोलफुल वॉइस वेरी वेल सर वेरी नाइस आवाज बहुत अच्छी है थैंक यू सर ओके नाउ मूविंग अहेड बैच नंबर 44 लाइबा नूर खान बैच नंबर 44 लाइबा नूर खान हेलो यस बेटा गो अहेड बेटा आवाज आ रही है आपकी ना जो सांझ ख्वाब देखते थे नैना बिछड़ के आज रो दिए है कि नैना जो मिल के रात जागते थे नैना शहर में पल के मीचते है क्यों जुड़ा हुए कदम जिनो कसम मिलके चलेंगे हर दम अब बांटते हैं ये गम भी के नैना जो आसमान के सितारे नैना ग्रहण में आज टूटते हैं क्यों सांस हैरान है मन परेशान है हो रही युरुआसा ये मेरी जान है क्यों निराशा है आस हारी हुई ये सवालों का उठा सा दिल में तूफान है नैना जो मिल के रात जागते थे नैना शहर में पल के मीचते हैं क्यों जिंदगी तू खेलती बहुत है ए जिंदगी तू खेलती बहुत है खुशियों से हमारी हम भी इरादे के पक्के हैं मुस्कुराना नहीं छोड़ेंगे जिंदगी में दो लोगों का होना बहुत जरूरी है जिंदगी में दो लोगों का होना बहुत जरूरी है एक कृष्ण जो ना लड़े फिर भी जीत पक्की कर दे दूसरा कर्ण जो हार सामने हो फिर भी साथ ना छोड़े हम उस दौर में जी रहे हैं जहां मासूमियत को बेवकूफी कहा जाता है जो हो गया उसे सोचा नहीं करते जो मिल गया उसे खोया नहीं करते हासिल उन्हें होती है सफलता जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते किस हद तक जाना है ये कौन जानता है किस मंजिल को पाना है ये कौन जानता है दोस्ती के दो पल जी भर के जी लो किस रोज बिछड़ जाना है ये कौन जानता है एक मीठी सी मुस्कान है बेटी यह सोच के मेहमान है बेटी यह सच है कि मेहमान है बेटी उस घर की पहचान बनने चली है जिस घर से अनजान है बेटी तेरे लिए ही माँ मैं जन्नत से आई हूँ सच तो ये है माँ मैं तेरी परछाई हूँ बाप का दर्द समझती है माँ के आंसू पोछती है भाई के दुख लेकर उन पर अपना सुख लुटा देती है ये बेटियां भी तो माँ जैसी होती है
मुझे माफ करो मैं परफेक्ट तो नहीं हूँ, मुझे माफ करो मैं परफेक्ट तो नहीं हूँ पर डेफिनेटली मैं गलत भी नहीं हूँ। काबिलियत इतनी बढ़ाओ, काबिलियत इतनी बढ़ाओ कि तुम्हें हराने के लिए कोशिश नहीं साजिश करनी पड़े। मंजिलें भी उसकी थी रास्ता भी उसका था, मंजिलें भी उसकी थी रास्ता भी उसका था, एक मैं अकेली थी काफिला भी उसका था। साथ साथ चलने की सोच भी उसकी थी, साथ साथ चलने की सोच भी उसकी थी, फिर रास्ता बदलने का फैसला भी उसका था। आज क्यों अकेली हूँ दिल सवाल करता है, आज क्यों अकेली हूँ दिल सवाल करता है, लोग तो उसके थे क्या खुदा भी उसका था। चांद के पास सितारे बहुत है, चांद के पास सितारे बहुत है पर सितारों के पास चांद एक ही है। हमारे जैसे दोस्त आपके पास बहुत है, हमारे जैसे दोस्त आपके पास बहुत है लेकिन आपके जैसा दोस्त हमारे पास एक ही है। द लास्ट वन फॉर ऑल टीचर्स, शिक्षा से बड़ा कोई वरदान नहीं है, शिक्षा से बड़ा कोई वरदान नहीं है, गुरु का आशीर्वाद मिले इससे बड़ा कोई सम्मान नहीं है। थैंक यू। वेरी नाइस मनीषा, नाइस लाइंस। मूविंग अहेड, डैश नंबर 48, मेधान शाह फ्रॉम सेंट थेरेसा सीनियर सेकेंडरी स्कूल। मेधान शाह, बेटा जस्ट सेकंड, बेटा जस्ट सेकंड, आपका वीडियो नहीं दिख रहा है। हाँ बेटा गुड, इसका शायद नेटवर्क चला गया है तो वो शायद बाहर हो गया है। भारत माता की जय। मेदांश, यस सर। बेटा बहुत बहुत प्यारा परफॉर्मेंस। यस ओके, let's move on to next. Yes sir. Okay, batch number 49, Mohammad Naveen Mansuri from RMB Gujarati Samaj Indore. Mohammad Naveed Mansuri. Naveed, unmute kar lo beta. Good afternoon sir. Good afternoon beta, go ahead beta. Sir, voice clear aa rahi hai meri? Aa rahi beta. डाली से टूटा हुआ फल फूल खुशबू दे जाता है, डाली से टूटा हुआ फूल खुशबू दे जाता है, बीता हुआ पल याद दिला जाता है, हर शख्स का अपना अंदाज हो जाता है, कोई प्यारा दोस्त कोई दोस्ती का में प्यार दे जाता है। थैंक यू सर। वेरी वेल लाइन नवेद, वेरी गुड। थैंक यू सर, मेरी वॉइस सही आ रही? हाँ बेटा आगे। हाँ, नेक्स्ट परफॉर्मर इज बैच नंबर 59, नुपुर यादव फ्रॉम सेंट जॉन्स हायर सेकेंडरी स्कूल। नुपुर यादव सर, नुपुर शायद, हाँ नुपुर अवेलेबल है? यस सर, हेलो आई एम ऑन। गुड बेटा। Yes, yes. May I start, sir? Yes, better. Yes.
Good afternoon, sir. Good afternoon, all the judges. Myself, Nupur Yadav. I am from St. John's Higher Secondary School, Chapra. I am the daughter of Mr. Indrajit Yadav. And I am very fortunate that my father is working with you all. The topic of my poetry is, We Are Not in the Same Boat. In this coronavirus times, this poem asks us to be non-judgmental. I hear that we are in the same boat, but it is not like that. We are in the same storm, but not in the same boat. Your ship can be shipwrecked, or mine may not, or vice versa. For some, quarantine is optimal, a moment of reflection or reconnection. For some, it's the in flip-flops with a whiskey or tea. For some, it's a desperate crisis. For some, it is facing loneliness. And for some, it is torture that how am I going to pay my bills? Some were concerned about the brand of chocolate for the Easter, that these are not be rich chocolates. Some were concerned about the bread for the weekend or if the noodles would last for a few more days. Some were in their home offices, others are looking through trash to survive, and some want to go back to a work because they are running out of money. Some want to criticize the government for the lines, and some want to kill those who break the quarantine. Some have experienced the near death of the virus and some have lost their loved ones from them. And some even did not sure that their loved ones are going to make it or not. Some have faith in God and expect miracles for the future. And some say that worse is yet to come. So friends, we are not in the same boat. We are going through a time when our perceptions and needs are totally different. And each one will emerge through his own way from this storm. And it is very important that what is seen at the first glance, to see beyond what is seen at the first glance, not just looking, more than looking, seeing, see beyond the political parties, beyond bases, and beyond the nose on your face. Do not underestimate the pain of others if you really do not feel it. Don't judge the good life of others and do not condemn the bad life of others. Don't be a judge. Let us do not judge the one who lacks as well as one who exceeds it. Let everyone navigate their route with respect, empathy, and responsibilities. And I'm very thankful to all the Vishisht School of Management organizers and team members that they gave us this golden opportunity to perform on this platform. Thank you so much. Thank you, Vita. Very nice. Very good. Okay, our next performer is batch number 60, Pranavi Jain from Sri Cloth Market, Vaishno Bal Mandir. Pranavi Jain. Pranavi Jain. Pranavi, beta, awaaz aa rahi hai? Yes, sir. Beta, go ahead. So, 1 minute. Yes, beta. बहकी निगाहें लुआने लगा जिंदगी का
चल हवा सितारों की महफिल में करके इशारा सितारों की महफिल में करके इशारा कहा अब सारा जहां है तुम्हारा मोहब्बत जवां हो खुला आसमां हो तेरी कोई गुलाज और क्या ये रागे ये मौसम नदी का किनारा चंचल हवा बहाना दिलों ने कि मिलकर कमियों न होंगे जुदा ये रागे ये मौसम नदी का किनारा चंचल हवा बहुत बढ़िया बेटा वेरी सोलफुल वॉइस मूविंग अहेड बैच नंबर 55 निधि त्रिपाठी फ्रॉम आर्मी स्कूल बैच नंबर 55 निधि त्रिपाठी गुड आफ्टरनून सर एम आई ऑडिबल यस बेटा गो अहेड यस गुड आफ्टरनून सर should I start, sir? Yes, beta. Go ahead, tere ho main jaane ye baar tu har jeet bhi haar tu मत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार तू मैं जाने ये वार तू हर जीत भी हार तू मत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार तू सारी हंसी मेरी अब मैंने तोड़ दी देकर तुझे पता आवार की बन गए हाँ हसी बन गए हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां मेरी जमीन बन गए तेरे नाम क्या खूब रब ने किया बिन मांगे इतना दिया वरना है मिलता कहां हम काफिरों को खुदा क्या खूब रब ने किया बिन मांगे इतना दिया वरना है मिलता कहां हम काफिरों को खुदा हसरत अब मेरी तुमसे है जा मिली तुम दुआ अब मेरी आखरी बन गए हाँ हसी बन गए हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां मेरी जमी बन गए तेरे नाम पहचानते ही नहीं अब लोग तन्हा मुझे मेरी निगाहों में भी है ढूंढते वो तुझे पहचानते ही नहीं अब लोग तन्हा मुझे मेरी निगाहों में भी है ढूंढते वो तुझे हम से ढूंढते जिसे वो कमी बन गए तुम
बन गए हाँ हसी बन गए हाँ नमी बन गए तुम मेरे आत्मा मेरी जमीन बन गए. That's all. Very nice performance बेटा. बहुत अच्छे हो वॉइस आपकी. Yes. Moving ahead. Batch number 38. Chandni Birthare from Sikka School. Batch number 38. Yes. Hello sir. आपने कोई बताइए? हाँ बेटा. बोल बेटा. ठीक है सर. Good afternoon sir. सर मैं आपके सामने कुछ लाइन प्रेजेंट करूंगी. उसका टाइटल है कभी रोने नहीं दिया. सो वो कुछ इस तरह है कि आप कहते थे रोने से नहीं बदलती नसीबो लकीरें. आप कहते थे रोने से नहीं बदलती नसीबो लकीरें. आपकी इन्हीं बातों ने हमें कभी रोने नहीं दिया. इत्तफाक से हुई थी मोहब्बत आपसे. इत्तफाक से हुई थी मोहब्बत आपसे. आपने कभी रोने की फुर्सत नहीं दी. इत्तफाक से हुई थी मोहब्बत आपसे. आपने कभी रोने की फुर्सत नहीं दी. यही बातों ने तो हमें कभी रोने नहीं दिया. इत्तफाक से आए थे आंसू. इत्तफाक से आए थे आंसू लेकिन आपकी बात याद आई. इत्तफाक से आए थे आंसू लेकिन आपकी बात याद आई. इन आंखों ने उन्हें कभी बाहर आने ही नहीं दिया. इसी बात ने तो हमें कभी रोने नहीं दिया. रोने के कारण तो बहुत थे मेरे पास. रोने के कारण तो बहुत थे मेरे पास पर कभी रोने के हालात ही ना आए. यह कहकर आपने कभी रोने नहीं दिया. यही दुआ करके आप चले गए. यही दुआ कर आप चले गए. इस बात पर रोना आया. यही दुआ कर आप चले गए. इस बात पर रोना आया पर आपकी उन्हीं बातों ने हमें कभी रोने ही नहीं दिया. अफसोस था मुझे मेरी पसंद तू. अफसोस था मुझे मेरी पसंद तू पर मैं तेरी पसंद नहीं बन सकी. अफसोस था मुझे मेरी पसंद तू पर मैं तेरी पसंद नहीं बन सकी. मेरे साथ ना तू मेरी यादों में तू मेरे साथ है. मेरे साथ ना तू मेरी यादों में तो तू मेरे साथ है. इन आंखों से निकला हर एक एक आंसू तेरे नाम का. रोने की शिकायत ना कर दे कोई आपसे. रोने की शिकायत ना कर दे कोई आपसे. इसी डर से हमें कभी रोने ही नहीं दिया. रोने की शिकायत ना कर दे कोई आपसे. इसी डर ने हमें कभी रोने ही नहीं दिया. नम हुई थी आंखें मेरी इत्तफाक से. आए भी थे आंसू. नम हुई थी आंखें इत्तफाक से. आए भी थे आंसू पर आपकी उन्हीं बातों ने हमें कभी रोने ही नहीं दिया. थैंक यू सर. थैंक यू. बैच नंबर 2 आदित्य शिवा फ्रॉम आरआरएमबी. शिवा अरविंद शिवा के नाम से यहाँ पर मौजूद है. ओके अरविंद शिवा. अरविंद शिवा यहाँ पे. अरविंद शिवा के नाम से. बैच नंबर 2. बैच नंबर 2. बैच नंबर 2 प्लीज आप अपने आप को अनम्यूट कर लीजिए. हाँ सर. बेटा हाँ स्टार्ट करो. बेटा स्टार्ट करें सर. हाँ बेटा करो स्टार्ट. माँ सिर्फ नाम नहीं पूरी दुनिया है. तू है तो मैं अनमोल हूँ क्योंकि ये दुनिया जब जब मुझे तोलने आती है तेरी आँख मुझे मेरा सच्चा मूल बताती है. पूजा का दीपक बिन बाले खुद जल जाता है. माँ का घर आने पर मालूम चल जाता है. हर रिश्ते में मिलावट देखी कच्चे रंग की सजावट देखी लेकिन सालों साल देखा है को माँ को उसके चेहरे पे ना कभी थकावट देखी ना ममता में कभी ना मिलावट में कभी. जिंदगी में उसका दुलार काफी है. सिर पर उसका हाथ काफी है. दूर हो या पास क्या फर्क पड़ता है. माँ का तो बस एहसास काफी. माँ सिर्फ नाम नहीं पूरी दुनिया. थैंक यू सर. थैंक यू फॉर हिम. थैंक यू बेटा. गुड लाइंस. मूविंग अहेड. बैच नंबर 18 अर्चना कोठे फ्रॉम चैतन्य कॉन्वेंट हायर सेकेंडरी स्कूल. बैच नंबर 18 अर्चना कोठे. अर्चना
अर्चना ओके मूविंग अहेड बैच नंबर 16 अंजलि प्यासे बैच नंबर 16 अंजलि अंजलि बेटा बेटा आप अपने आप को अनम्यूट करके अपना परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हो अंजलि प्यासे ओके बैच नंबर 12 अमन फ्रॉम न्यू पब्लिक हायर सेकेंडरी स्कूल बैच नंबर 12 अमन मैं एक अनाउंसमेंट कर रहा हूँ जो भी पार्टिसिपेंट अभी हमारे साथ मौजूद हैं और वो अभी तक परफॉर्म नहीं कर पाए हैं तो प्लीज चैट विंडो में जाके अपना बैच नंबर लिख दें वो पार्टिसिपेंट जिनका परफॉर्मेंस अभी तक नहीं हुआ है प्लीज चैट विंडो में जाके अपना बैच नंबर लिख दें आई रिक्वेस्ट वंस अगेन जो पार्टिसिपेंट अभी हमारे साथ मौजूद हैं और उनका परफॉर्मेंस नहीं हुआ है वो प्लीज चैट विंडो में जाके अपना बैच नंबर लिख दे सर 8 नंबर यस बैच नंबर 8 अजय शाकिया फ्रॉम नीलाकाशी हायर सेकेंडरी स्कूल अजय आप अपने आप को अनम्यूट कर सकते बेटा हाँ सर ठीक बेटा गो अहेड बेटा कर सकते अपने स्टार्ट परफॉर्मेंस चाहूंगा मैं तुझे हर दम तू मेरी जिंदगी जुनून मेरा तुझे पाना संग जीना संग मरना यही है दिल लगी ओ मेरे सनम मेरे हमदम चाहता रहूं जन्म तेरे बिना जिंदगी जिंदगी क्या काम की ना कटे ये दिन मेरे ना कटे ये रात इतने ही सर जिस किसी की परफॉर्मेंस नहीं हुई है वो चैट बॉक्स में जाके अपना बैच नंबर लिख दीजिए सर अंजलि आ गई है ओके बैच नंबर 16 अंजलि प्यासे अंजलि बेटा आवाज आ रही है हाँ बेटा हाँ बेटा अपना वीडियो ऑन करो और अपना परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हो हाँ सर हाँ निकल गया नहीं पे ये सब करना बेटा अपना वीडियो ऑन करो पहले हाँ हाँ बेटा अब स्टार्ट कर सकते हो परफॉर्मेंस सर गाना गा दूँ ना मैं हाँ बिल्कुल चलेगा बेटा मेरी राहें तेरे तक है तुझ पे ही तो मेरा हक है इश्क मेरा तू बेशक है तुझ पे ही तो मेरा हक है साथ छोड़ूंगी ना तेरे पीछे आऊंगी चलना बाहर चल हेलो
Yes, Anjali. Hello, sir. फिर से गाना गा दूं क्या? Yes, please. अंजलि तुम्हें फिर से हेलो हाँ अंजलि हाँ शुरू कर सकती है मेरी राहें तेरे तक है तुझ पे ही तो मेरा हक है इश्क मेरा तू बेशक है पे ही तो मेरा हक है साथ छोड़ूंगी ना तेरे पीछे आऊंगी छीन लूंगी या खुदा से मांग लाऊंगी तेरे नाल तकदीरा लिखवाऊंगी मैं तेरी बन जाऊंगी ओ मैं तेरी बन जाऊंगी सो तेरी मैं कसम यही खाऊंगी बीते वादे मरा निभाऊंगी तेरे नाल तकदीरा लिखवाऊंगी मैं तेरी बन जाऊंगी लख तो जुदा मैं होया तेरे खातिर तू ही मंजिल दिल तेरा मुसाफिर रब ने बुला बैठा तेरे सर के गया था फिर हेलो हाँ जी अंजलि बहुत अच्छे परफॉर्मेंस प्रणाम सर यस यस सर ओके नेक्स्ट परफॉर्मेंस बैच नंबर 18 अर्चना कोठे अर्चना बेटा के जिस किसी पार्टिसिपेंट का अभी भी परफॉर्मेंस बाकी है वो चैट बॉक्स में अपना बैच नंबर लिख सकते हैं इस चैट बॉक्स में अपना बैच नंबर लिख दें या आपके चैट वहां पे जब वहां पे आते हैं तो वहां पे एक रेजेंट करके ऑप्शन होता है आप उसको भी कर सकते हैं तो आके हम उसको कॉल कर सकते हैं ये जो बंदा है रेडमी वाला प्लीज आप अपना नाम लिखेंगे तो हमें पता चलेगा कि आप कौन है कुणाल सर Yes, sir. Next. This is the last and final call for the day. अगर कोई भी participant perform करने से रह गया है आज की 1 से लेकर 60 के batch number में please chat window में जाके अपना batch number लिख दें मैं फिर से repeat कर रहा हूँ This is the last and final call from participant with batch number 1260. अगर आपका परफॉर्मेंस नहीं हुआ है प्लीज आप चैट बॉक्स जाके अपना बैच नंबर लिख दें We'll wait for 5 minutes. अगर 5 मिनट में कोई पार्टिसिपेंट है जिसने अपना परफॉर्मेंस देना है प्लीज अपना बैच नंबर लिख दें
सर रेडमी करके क्या है बेटा? रेडमी बेटा, आप अपना नाम जब तक नहीं लिखेंगे हम कैसे पहचानेंगे आपको? आप अपना नाम बता दीजिए अनम्यूट करके अपने आपको, और बैच नंबर। बेटा आपने अपना हैंड रेस किया है, रेडमी करके आपका नाम दिखा रहा हूँ आपको। बेटा हाँ आप बताएं अपना नाम और बैच नंबर। पर्सन विद द सैमसंग मोबाइल जिन्होंने अभी अपने आप को अनम्यूट कर रखा है। हेलो। हाँ बेटा जी सर, माय नेम इज मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद आसिफ जी सर। ठीक है बेटा अपना बैच नंबर बोलो। 20 सर। कौन सा बेटा? 20 2020। ठीक है बेटा स्टार्ट करो अपनी परफॉर्मेंस। जी सर गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून बेटा। सर एजुकेशनल शायरी। ठीक है। जीवन के हर अंधेरे में रोशनी दिखाते हैं आप, बंद हो जाते हैं सब दरवाजे, नए रास्ते दिखाते हैं आप। सिर्फ किताबी ज्ञान नहीं जीवन जीना सिखाते हैं आप। शाम सूरज को ढलना सिखाता है, शमा परवाने को जलना सिखाता है, गिरने वाले को होती है तकलीफ पर टोकर इंसान को चलना सिखाता है। चलता रहूंगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या तो अच्छा मुसाफिर बन जाऊंगा। संघर्ष में आदमी अकेला होता है, सफलता में दुनिया उसके साथ होती है। जिस जिस पर ये जग हंसा है उसी ने इतिहास रचा है। क्या खूब लिखा है किसी ने साहब, संगत का जरा ध्यान रखना, संगत आपकी खराब और बदनाम माँ बाप और संस्कार होगा। क्योंकि भोज हो जाते हैं वो झुके हुए खंधे साहब, जिन पर धड़कना तुम कभी दुनिया देख सकते थे। सर एक क्वेश्चन है टाइल सर का, जब तक शिक्षा का मतलब नौकरी पाना होगा तब तक समाज में नौकर ही पैदा होंगे मालिक नहीं। थैंक यू सर। यस निधि त्रिपाठी। निधि शी हैज डन हर परफॉर्मेंस। बेटा आपने हाथ उठा रखा है। पर्सन विद द मोबाइल नेम सैमसंग। बेटा हम आपका नाम नहीं पहचान पा रहे हैं, प्लीज अपना नाम चैट बॉक्स में लिख दीजिए। पर्सन विद मोबाइल नेम सैमसंग। बेटा आप अपने आपको अनम्यूट करके भी नाम बता सकते हैं। इज द लास्ट एंड फाइनल कॉल। अभी भी अगर कोई पार्टिसिपेंट रह गया है परफॉर्म करने से प्लीज। सर एक्चुअली सॉरी बीच में डिस्टर्ब कर रही हूँ सर। एक्चुअली सर निधि त्रिपाठी को कुछ प्रॉब्लम हो रहा है सर उधर नेटवर्क में। ओके मैम जब तक कितनी देर वेट करें हम बताएं। सर मैं जस्ट मिनट कॉल करती हूं सर उसे वापस। ठीक है आप करिए। ओके सर। हेलो सर सैमसंग वाला इज अर्चना कोठे। ओके अर्चना कोठे। निधि आप बैच नंबर 18। यस मैम। यस सर मैं। ठीक है निधि आपका बस ये अर्चना के बाद आपका परफॉर्मेंस लेंगे। अर्चना के बाद आपका परफॉर्मेंस लेंगे। So, मेरा तो हो गया था परफॉर्मेंस। हो गया था। ठीक ठीक ओके। अर्चना कोटे बैच नंबर 18। अर्चना
Robin sir, she is muted, I think. She's unmuted. She is unmuted now. Archana? Hello, Archana? Unmuted. अर्चना आप अपनी परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हो बेटा हेलो अर्चना अर्चना बेटा आप अपनी परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हो आपका आवाज आ रही है हमारी चलिए Kunal sir, move with the next one. Anyone else whose performance is left? Kunal sir, I'm muted. I think there is no one who is left with their performance. We'll just wait for 5 minutes more. Yes. Yes. आपने hand raise कर रखा बेटा. Yes, okay. Yes, okay. Yes, okay. Yes. Yes, okay. Yes, sir. Video on करिए. Video. Yes, sir. Sir, मैं दिखाई दे रहा हूँ आपको. बेटा अभी तक तो नहीं वीडियो ऑन करिए पहले वीडियो एक मिनट सर हम मैं दिख रहा हूँ आपको नहीं बेटा अब देखना चालू है हाँ एक मिनट हाँ बेटा अब दिख रहे हो बेटा आपका नाम यस सर मेरा नाम यश गोखे है ओके मैं आपको कविता सुनाना चाहूंगा एक ठीक गो अहेड बेटा ठीक है सर हिंदी के बारे में हिंदी हिंदी हमारी मातृभाषा है रिश्ता अटूट जिससे नाता है हिंदी एक ऐसी भाषा है जिसका जो ज्ञान की गंगा का प्रवाह चाहे जाए जिस देश या प्रदेश में फिर वो क्षेत्र यह हो या प्रदेश में हिंदी को जाना समझा जाए हिंदी में अतुलनीय योगदान की परवाह देने योगदान चाहे उपन्यास निबंध हो या कथाएं देने योगदान प्रेमचंद त्रिवेदी आए हिंदी का गुणगान करते थक ना पाए हिंदी के संबंध में अतुलनीय योगदान कहना तो हमेशा यही बनता है आधुनिकता में मनुष्य ऐसे ना भूला हिंदी एक विशुद्ध प्रेम की बाती जिसका अखंड दीपक में जोश सा प्रवाह धन्यवाद सर धन्यवाद बेटा बहुत अच्छा परफॉर्मेंस थैंक यू सर यस अंकित जोशी आपने हैंड रेज कर रखा है बेटा आप अपने परफॉर्मेंस स्टार्ट कर सकते हो गुड आफ्टरनून सर एंड मैं अपना परफॉर्मेंस स्टार्ट कर रही हूँ आवाज आ रही है सर आपको हाँ बेटा यस हवाओं में बहेंगे घटाओं में रहेंगे तू बरखा मेरी मैं तेरा पागल पिया जो तेरे ना हुए तो किसी के ना रहेंगे कलंक नहीं इश्क है काजल पिया कलंक नहीं इश्क है काजल पिया थैंक यू सर बस इतना ही था बहुत अच्छा परफॉर्म बेटा नाइस परफॉर्मेंस बेटा कुणाल सर एक बंदा ज्वाइन हुआ है हमारे साथ शायद
with the username 431 something. Okay. Okay, whoever is this, please unmute his mic and please say your name. Okay. So just a second. We'll just wait for 2 minutes more. Okay. After that, we'll announce it. अभी भी अगर किसी की परफॉर्मेंस बाकी है देना चाहता है तो वो अनम्यूट करके अपना नाम बता सकते हैं या फिर चैट बॉक्स में अपना बैच नंबर लिख सकते हैं। Yes, no. We are closing for the day. Thank you so much everyone for your performance. You can watch your performance live on Facebook on our official page, Vishisht School of Management. Thank you so much everyone, and your performance is really appreciable. Yes. Okay.